इस वीडियो के ज़रिए हम फीटल डॉपलर अल्ट्रासाउंड के बारे में बहुत ही गहराई से समझने वाले हैं। कई लोगों ने इसके लिए मुझसे रिक्वेस्ट की थी, तो गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। और आपके जहन में कोई सवाल है तो आप बिना किसी हिचकिचाहट के मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको फ़ौरन जवाब दूंगा। फीटल डॉपलर अल्ट्रासाउंड एक स्पेशल अल्ट्रासाउंड है जिसमें हम बच्चे की खैर खैरियत तो लेते ही हैं, लेकिन जो हमारा मेन फोकस है वो बच्चे की जो ब्लड सप्लाई है ना, जिस रास्ते से बच्चे को ब्लड रिसीव होता है, जिस रास्ते से बच्चा ब्लड को रिसीव करता है, उन सारे रास्तों को, सारी नसों को हम देखते हैं जो बच्चे को ब्लड पहुंचाती भी हैं और बच्चे की जो गंदगी है उस वेस्ट प्रोडक्ट को ब्लड के माध्यम से निकाल भी रही हैं। सारे वैस्कुलेचर कंप्लीट फीटल सर्कुलेशन के बारे में हम लोग इसमें बात करेंगे। कंप्लीट फीटल सर्कुलेशन की हम लोग डीप स्टडी करते हैं इसमें। ये जो फीटल स्कैन है